हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं आदिल अकबर और आप देख रहे हैं हाउ टू इंजीनियर्स। आज की इस वीडियो में मैं आपको 3 फेज मोटर जो है उसको रिवर्स फॉरवर्ड चला के दिखाऊंगा, लेकिन रिमोट के साथ। ठीक है कि जो वायरलेस रिमोट है, जो हमारे पास रिमोट है, उसके ज़रिए हम किस तरह से जो मोटर है 3 फेज मोटर है उसको हम रिवर्स और फॉरवर्ड चलाएंगे। तो आपने क्या करना है, सबसे पहले जो है जो भी आपकी डिवाइस होगी, तो ये तो मेरे पास जो डिवाइस है ये 4 चैनल जो है वो किट है। ठीक है, मतलब कि इसमें 4 रिले हैं। ठीक है, तो मैंने तो जो इसमें क्या किया है कि सबसे पहले जो है मैंने विदाउट 3 फेज कनेक्शन मैंने इसको चेक कर लिया कि एक टाइम में एक ही कॉन्टेक्टर ऑन हो। सही है, 2 कॉन्टेक्टर ऑन ना हो, तो इसलिए मैंने 2 रिले को ही यूज़ किया है। बाकी 2 जो रिले हैं वो इनको रीसेट करने के लिए जो है वो काम आएंगी। ठीक है, तो जो सारे कनेक्शन हैं वो मैं इसकी डिटेल जो है वो मैं आपको डिस्क्रिप्शन में बता दूंगा कि ये जो है इसके कनेक्शन जो है वो किस तरह से होंगे। तो ये मेरे पास एक 3 फेज मोटर है। ठीक है, जिसके जो है कनेक्शन जो मैंने स्टार में किए हुए हैं। ठीक है, तो ये इस टाइम स्टार कनेक्शन में है। 2 कॉन्टेक्टर हैं जिनके जो है मैंने इनपुट में 3 फेज सप्लाई दी है और आउटपुट से जो सप्लाई है वो मैंने 3 फेज मोटर को दी है। ठीक है, और बाकी इसका जो कंट्रोल है कॉन्टेक्टर का वो 220 का है। और जो मेरे पास इस टाइम डिवाइस है, जो वो इसका जो कंट्रोल है वो 12 वोल्ट का है। ठीक है, तो आप देख सकते हैं कि मैंने जैसे ही बटन को प्रेस किया तो मोटर जो है वो फॉरवर्ड चलना शुरू हो गई। जैसे ही मैं दूसरा बटन प्रेस करता हूं तो मोटर जो है वो रिवर्स चलना शुरू हो गई है। ठीक है, तो एक टाइम में एक कॉन्टेक्टर ही ऑन हो रहा है, दूसरा कॉन्टेक्टर तब जब ऑन होता है तो पहला ऑफ हो जाता है। ठीक है, तो ये जो है इसकी जो इंटरलॉकिंग है वो इस डिवाइस के अंदर ही है, इसलिए इसको हम बड़ी आसानी से इस्तेमाल कर सकते हैं और इसमें एक्सीडेंट का ख़तरा बिल्कुल भी नहीं है। ठीक है, क्योंकि ये जो है एक टाइम में एक कॉन्टेक्टर को ही ऑन करता है। ठीक है, और बाकी जो 2 पॉइंट हैं, बाकी जो हमारे पास 2 रिले हैं, वो इन रिले को जो है वो डी एनर्जाइज करने के लिए इस्तेमाल हम कर सकते हैं। ठीक है, जैसा कि मैं पहले ऊपर वाले जो 2 बटन हैं उनको मैं प्रेस करता हूं तो एक से फॉरवर्ड और दूसरे से रिवर्स मोटर चलती है, लेकिन जो नीचे वाले जो मेरे पास 2 बटन हैं उनको जब मैं प्रेस करता हूं तो ये रीसेट हो जाती है, मतलब कि वहां पर ही रुक जाती है। ठीक है, इसलिए ये वाला जो सर्किट है काफ़ी यूज़फुल है। इसको हम घरों में भी इस्तेमाल कर सकते हैं, लाइटिंग के लिए वाटर पंप को हम चला सकते हैं, डोरबेल को चला सकते हैं। अगर हमने किसी जगह पे कैमरा लगाया हुआ है तो उसकी मूवमेंट को भी इससे कंट्रोल कर सकते हैं। ठीक है, और इसके अलावा काफ़ी जगहों पर हम इसको इस्तेमाल कर सकते हैं क्योंकि इसकी रेंज भी काफ़ी ज़्यादा है, तकरीबन 60-70 मीटर के करीब इसकी रेंज है। ठीक है, इससे ज़्यादा ही है इसकी रेंज। ये जो रिमोट है इसकी रेंज बहुत ज़्यादा है, और जो मेरे पास दूसरा रिमोट है, डुप्लीकेट रिमोट मैंने मंगवाया था, उसकी रेंज इतनी ज़्यादा नहीं है। ठीक है, तो फ्रेंड ये थी आज की वीडियो। आई होप आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो आप इस वीडियो को लाइक कर सकते हैं, और अगर आपको इसी तरह की वीडियो और देखनी है तो हमारे चैनल को भी आप सब्सक्राइब कर सकते हैं।